Hello everyone, greetings of the day. Welcome back to our channel. I know it's after a very long break that we are back with another video lecture. I hope you may be knowing what we have done previously, isn't it? So let we have a short recap what we have done previously. I again welcome you to our channel. To have a short recap what we have done previously, let me tell you that previously we were with you might have seen the video lecture about the identification of the problem, but how we have to identify the variables. I hope you may be knowing. We also have learned about how to write the title and the objectives for the research, right? We also have learned about the hypothesis and the basics or the forms of the hypothesis. What are the types of the hypothesis? We are done with the sampling and also the techniques of a sampling, probability sampling and non-probability sampling, and then the subtypes of probability and non-probability sampling. We also have seen how we have to test the hypothesis, what's the degree of freedom. I hope you might be remembering these things. Level of significance, what's two-tailed test and what's one-tailed test, what is type 1 error and what is type 2 error. I hope you may be knowing these things. Let me tell you that when we identify the problem and when we write down the title, from the title we get the information about the population on which we have to research on, right? And from which we have to collect the data, we get the title, we get that information from the title. But the variables, for which variable we have to collect the data, that information is given by the objectives, right? We say that today our topic is about the tools or the instruments we have to take this topic now. But before moving towards today's topic, I may be telling you that you might be knowing about the philosophical research or the historical research. Normally we say that these two kinds of the research, they don't need any kind of tool to collect the data, because we need tool to collect the data, right? For data collection we need a tool. So in philosophical research or the historical research, we say that we collect the data from the documents, right? So we collect the data from existing sources. So in these two types of research we don't need the tools. But in survey study, where we have to collect the information or the data, or in experimental study, or we can say in like case study. So in these researches we have to collect the data and we need the tool for that data collection, right? So you might have seen that science or in medical science fields, in science field or in medicine or in agriculture or in physical science fields, right? So in these we need instruments to collect the data. In a labs or in when we collect the data, we need some sort of instrument, right? Or some sort of tool to collect the data. But we can say the tool which we use or the instrument which we use, we have to select that tool judiciously, so that our data collection will give us the clear information about the variables in hand, right? In today's video lecture we will be discussing about the characteristics of the tools or the instruments which we are in need of, or which we have to keep in mind while
we can say, selecting or the instrument or while selecting the tool. Before moving towards today's topic, let me tell you that if you have not joined us on the Telegram, here is the link for the Telegram which you can click upon, and you can join our Telegram link so that you can get the lectures or you can get the we can say information at the regular time. So why we need to understand the characteristics or the features of a tool which we have to select for the, we can say, the research, right? I may be quoting here an example. Suppose you have worn the clean clothes. You came to the university and you have worn the clean clothes, and the bench you are going to sit upon, that's not clean, right? That is dirty. That's having some, we can say, dust or dirt upon it. But whenever you sit on this bench, which is dirty, with the clean clothes, the dirty and the dirt or the dust of the bench, it gets transferred to your clean clothes, and your clean clothes become dirty, right? I want to clear you that this is the characteristic of a bench, or this is the characteristic of a bench that it is having some dust or dirt upon it. So that dust gets transferred to your clothes, right? So the characteristic of a bench gets transferred to your clothes, and we say that you are having the dirty clothes, right? In the same way, we say the characteristics of a tool, what we are going to use, or the instrument what we are going to use, those characteristics pass when we collect the data, or in data collection they pass to the variables, right? So what the tool or what the instrument we may be using for the data collection, and those characteristics will get reflected in our data, right? So it's important to know what kind of we can say desirable characteristics a tool should be having, an instrument should be having, that we are going to use in our research. While selecting a tool or while selecting an instrument, what kind of characteristics, what kind of good features, what kind of good characteristics we have to keep in mind, so that we may be using a good tool for our research, or a good and good instrument for our research. So let's move towards the next slide, that what are the desirable characteristics for tool or an instrument. So let's move towards the first characteristic. So the first characteristic is validity. Validity denotes the extent to which the tool or an instrument which we are going to use is measuring what it is supposed to assess or measure. Whenever we make an instrument or whenever we make a tool, we say that it always measures or it always assesses the particular characteristic of a variable. For example, I may quote here the example. In science, we are having some instrument to measure the temperature, right? So that instrument which we have used to measure the temperature, if that is measuring the temperature, or if that is measuring the same what we are intended to measure, what we are supposed to measure, then we say that instrument is valid. Right? For example, if I have taken an instrument 1, we say that I have taken an instrument 1 and I am supposed to measure the temperature, but that instrument is measuring the pressure, right? So that instrument is not valid in case of the temperature. I hope you may have understood this. So in science or in medicine, in engineering, we use the instruments which are having the high degree of validity, which are having highly valid,
right? But we can say that in case of social sciences or in case of our sciences and languages, they we have low degree of validity, right? Why? Because in social sciences, the variable which we are studying, for example, we are studying the personality, right? So personality is a complex variable which we have to study. So whenever we make a tool to measure the personality, but that tool cannot measure all the characteristics of a personality because it's a complex characteristic. So we have every researcher defines the personality in their own way. So we have different definitions for the personality. That's why the tool used in the social science researchers, those are having some low validity than the instruments that we use in the science, right? But in case of all the researches, whether the science or the social sciences, the tool or the instrument which we have to use for the data collection, that must have the validity, that must be valid, right? So next is reliability. What's reliability now? Reliability of a tool or an instrument, it refers to the, we can say, consistency of the scores, consistency what we are assessing or what we are measuring, right? I may quote here the example. Suppose I took the weight by weighing machine 1, right? So when I took the weight by weighing machine 1, it was, suppose it was 50 kg, right? And, for example, after 1 hour, I took again the weight, suppose same instrument. So, it came again the 50 kg, and I took another, I checked the weight another time from the same weighing machine. It was 50 kg. So there is consistency in the measurement, right? 50-50-50. So we can say that this weighing machine is reliable, right? Like I may quote another example. For example, doctor is taking the temperature by the thermometer. At that point of time, when the doctor is taking the temperature of a patient, suppose he's having some X temperature, and after a while, he checks the temperature, so he gets again the same temperature, so that instrument is reliable, right? Another example I may quote here, suppose you are wearing a watch, aapke paas ghadi hai, and that watch is we can say ahead by 10 minutes, aapne usko aage rakha hai 10 minutes, theek hai? अगर इस वक्त 10 बजे हैं तो आपकी घड़ी में 10:10 हुई है, ठीक है? बट वो हमेशा ये 10 मिनट आगे दिखाती है, वो हमेशा ये दिखाती है. दैट मीन्स जब भी अगर 9 बजे होंगे तो उसने तब भी 9:10 दिखाया होगा, अगर 8 होंगे उसने तब भी 8:10 दिखाया होगा. यानी कि इसके जो रीडिंग्स हैं वो कंसिस्टेंट हैं. तो ये घड़ी जो है, this is having the reliability. But अगर इसमें reliability है तो validity किस चीज़ को हम कहते हैं? अगर मुझे 8 बजे देखना है time, तो that should be 8, that is the valid. क्या है 8? But ये घड़ी क्या दिखा रही है? 8:10, ठीक है? So this instrument, this watch is not valid for that, at that particular time, ठीक है? It's reliable but it's not valid. So we can say the tools or the instruments, they may be having the reliability, but they may not be valid at the same time, ठीक है? लेकिन जो tool valid होगा वो हमेशा उसमें reliability होगी. यानी कि validity जो है
वैलिडिटी जिस टूल में भी होगी इट इंश्योर्स कि उस टूल में रिलायबिलिटी होगी, बट जिस टूल में रिलायबिलिटी होगी वो इंश्योर हमें नहीं करता है कि उस टूल में वैलिडिटी हो। समझ आया? ओके, सो बाय दिस वी कैन से कि टूल हर हमारे टूल्स में या हमारे इंस्ट्रूमेंट्स में दे शुड जो हम रिसर्च में यूज़ करेंगे दे मस्ट बी रिलायबल, ठीक है, दे मस्ट बी शोइंग द कंसिस्टेंसी इन देयर रिजल्ट्स। नाउ द नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक इज ऑब्जेक्टिविटी। एक टूल या एक इंस्ट्रूमेंट उसको हम कब कहेंगे दैट इट इज हैविंग द ऑब्जेक्टिविटी, जब वो पर्सनल बायस से फ्री होगा, दैट विल बी फ्री फ्रॉम पर्सनल बायस, उसमें कोई भी पर्सनल बायस नहीं होगा। पर्सनल बायस से क्या मुराद है, मैं आप लोगों को यहाँ पे एक एग्जांपल दूंगी कि मैंने आप लोगों को एक टेस्ट लिया दैट इज़ द मतलब एसे टाइप टेस्ट, ठीक है, मैंने लॉन्ग आंसर्स आप लोगों को दिए तो आप लोगों को उसको आंसर लिखना है। फॉर एग्जांपल अगर जो पर्सन वन है रोल नंबर लेट अस सपोज रोल नंबर 10 है, तो रोल नंबर 10 ने जो आंसर लिखा है क्वेश्चन नंबर 1 का, जब आपको टीचर सेम टीचर टीचर वन ने उस क्वेश्चन को एसेस किया, उस क्वेश्चन को देखा, तो टीचर वन ने 10:10 पे उस पेपर को चेक किया और उसने उसको 10 में से 6 नंबर दिए, ठीक है, और सेम टीचर ने 10:30 उस आंसर को पढ़ा, उसने उसको 6 में से 7 नंबर दिए। सेम टीचर ने 11 बजे उसको पढ़ा तो उस टीचर ने उसको 5 नंबर दिए, ठीक है, मींस कि ये तो सेम टीचर की बात है, बट अगर हम डिफरेंट टीचर फॉर एग्जांपल यहाँ पे टीचर वन ने देखा, टीचर टू अब देखेगा तो टीचर टू भी उसको डिफरेंट मार्क्स देगा, ठीक है। सो हम कहते हैं कि ये जो ऐसे टाइप क्वेश्चन है इसमें सब्जेक्टिविटी आ जाती है, ठीक है, जब हम इसको एसेस करते हैं, जब हम एक एग्जामिनर इसको मार्क करता है, जब हम इसको मार्क्स देते हैं, वाइल अवॉर्डिंग द मार्क्स देयर इज सम सॉर्ट ऑफ सब्जेक्टिविटी, ठीक, तो उस चीज़ को हम कहते हैं या उस आंसर को एसेस करने में चाहे सेम टीचर करे चाहे डिफरेंट टीचर करे देयर इज सम सॉर्ट ऑफ सब्जेक्टिविटी इन इट। सो दिस ऐसे टाइप क्वेश्चंस लैक द ऑब्जेक्टिविटी, दे हैव लेस ऑब्जेक्टिविटी बट मोर सब्जेक्टिविटी, ठीक है। नाउ अब हम देखेंगे क्योंकि आप लोगों को MCQs बेस्ड भी क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं आपके पास। अगर इस सेम हम लेंगे पर्सन वन, इस रोल नंबर 10 ने क्वेश्चन नंबर 1 का जो आंसर लिखा मल्टीपल चॉइस का, मतलब 4 ऑप्शंस में से एक ऑप्शन जो इसने चूज़ किया, अगर इसको टीचर 1 एसेस करेगा तो वो हमेशा उसको वही मार्क देगा जो उसने पहली बार दिया था, ठीक है। अब अगर इसको डिफरेंट टीचर भी एसेस करेगा वो भी उसको वही मार्क देगा जो उसने चाहे गलत किया है चाहे ठीक किया जो पहले टीचर ने दिया है, ठीक है। सो दिस मीन्स कि जब भी हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस चेक करते हैं, इफ़ वी चेक द सेम क्वेश्चन अगेन एंड अगेन बाय द सेम एग्जामिनर और बाय द डिफरेंट एग्जामिनर, द मार्क्स अवॉर्डेड टू दिस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस दैट विल बी सेम हेयर दैट दोज आर डिफरेंट, ठीक है। दैट मीन्स जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं, जो भी MCQ बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, देयर स्कोर इज हैविंग द ऑब्जेक्टिविटी, ठीक है। सो ऑब्जेक्टिविटी इज मस्ट और वी कैन से इट्स द प्राइमरी रिक्वायरमेंट फॉर मेंटेनिंग ऑल द क्वालिटीज ऑफ अ गुड टूल, ठीक है। जो भी हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करेंगे उसकी जो क्वालिटीज़ हमें मेंटेन करनी है, वी नीड दैट और वी शुड हैव दैट टूल शुड बी हैविंग ऑब्जेक्टिविटी, ठीक है। सो दिस इज अबाउट द ऑब्जेक्टिविटी। नाउ द नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक इट्स सेंसिटिविटी। व्हाट इज सेंसिटिविटी? नाउ सेंसिटिविटी इज द टेंडेंसी ऑफ अ टूल और द इंस्ट्रूमेंट to assess or the major, the minor changes, the small changes
अगर आप में कुछ माइनर चेंजेस हो वो भी एक टूल असेस करे तब हम उसको कहते हैं दैट टूल इज़ हैविंग द सेंसिटिविटी. लेट मी सपोज मैं आपको ऐसे समझाऊंगी कि फॉर एग्जांपल पर्सन वन का वेट जो है उसने वेट चेक किया बिफोर टेकिंग द फूड. ठीक है, बिफोर टेकिंग द फूड उसने वेहिंग मशीन पे वेट चेक किया. इट केम अबाउट लेट मी सपोज इट केम एक्स केजीज, राइट. जब उसने अब फूड लिया, फूड लेने के बाद जब वो फिर से वेट कर रहा है सेम वेहिंग मशीन से, तो उसका वेट अब डिफरेंट होना चाहिए. ठीक, मतलब जो हम वेहिंग मशीन यूज़ करेंगे वो इतनी सेंसिटिव होनी चाहिए कि वो ये रिकॉर्ड करनी चाहिए बिफोर और आफ्टर टेकिंग द फूड द चेंज इन द वेट. ठीक है, सो जो सेंसिटिविटी है इट्स एन इम्पॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक ऑफ एन इंस्ट्रूमेंट वट वी आर यूजिंग इन द मेडिकल साइंसेज और वी आर यूजिंग इन द इंजीनियरिंग और वी आर यूजिंग इन द साइंसेज, क्योंकि ये हमेशा माइन्यूट से माइन्यूट चेंज जो है वो काउंट होनी चाहिए. द लीस्ट काउंट हम ये कहेंगे ऑफ एन इंस्ट्रूमेंट दैट रेफर्स टू द सेंसिटिविटी. ठीक है, सो दिस करेक्टरिस्टिक जो ये सेंसिटिविटी है दिस करेक्टरिस्टिक इज एब्सेंट इन आवर सोशल साइंसेज. हमारे सोशल साइंसेज में हम सेंसिटिविटी पे ज़्यादा ये नहीं करते हैं. सो बट द टूल्स वी आर यूजिंग इन आवर सोशल साइंसेज और इन आवर लैंग्वेजेस दोज आर नॉट सेंसिटिव एनफ, राइट. सो द लास्ट करेक्टरिस्टिक ऑफ द टूल्स आर प्रैक्टिकेबिलिटी और द यूजेबिलिटी, राइट. अगर आप देखोगे कि जो भी टूल आप लोगों ने देखा कि जिसमें जो वैलिड होगा, जो रिलायबल होगा, जिसमें ऑब्जेक्टिविटी होगी, जो सेंसिटिव होगा, अनलेस एंड अंटिल वी कैन से कि जब तक कि वो प्रैक्टिकली भी फीजेबल नहीं होगा, जब तक उसकी यूजेज नहीं होगी तब तक वो टूल, मतलब हम ये कहेंगे कि वो नहीं माना जाएगा दैट इट्स अ गुड टूल. ठीक है, लेट अस सपोज कि हमने एक टेस्ट बनाया, एक कम्प्रिहेंसिव टेस्ट बनाया, हमने उसमें 1000 आइटम्स रखे हैं. ठीक है, यानी कि 1000 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रखे हैं. तो हम चाहते हैं कि ये 1000 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो हैं ये एक इंडिविजुअल 10 आवर्स में करे. ठीक है, तो ये जो टूल है ये इस टूल में वैलिडिटी भी है, मतलब जो रिजल्ट से दिखा रहे हैं वो सेम वही हैं जो हम मेजर करना चाहते हैं, बट ये इस टूल में प्रैक्टिकेबिलिटी नहीं है. एक पर्टिकुलर टाइम पे इट्स इम्पॉसिबल कि एक बंदा 1000 आइटम्स 10 आवर्स में करे. ठीक है, सो दिस टेस्ट इज़ नॉट हैविंग द यूजेबिलिटी, दिस इज़ क्वाइट इम्पॉसिबल इन द प्रैक्टिकल फील्ड. इसीलिए हम बोलते हैं द टूल और द इंस्ट्रूमेंट विच वी आर गोइंग टू यूज़ इन आवर रिसर्च दैट शुड बी हैविंग द प्रैक्टिकेबिलिटी, मतलब वो ऐसा होना चाहिए जो हम यूज़ कर सके, अदरवाइज टूल बनाने का या इंस्ट्रूमेंट बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है. ठीक है, सो दीज आर दीज आर 5 करेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ टूल. I hope you might have understood this. First is the validity, another is the reliability, and another one is the objectivity. Then we have seen the sensitivity and also the practicability or the usability, right? And next I will be differentiating the two terms. Difference between the measurement and the assessment. What we say the measurement is and what we say the assessment is. एक रिसर्चर जो है उसको ये जानना ज़रूरी है कि मेजरमेंट और असेसमेंट के दरमियान क्या डिफरेंस है, ताकि वो इन दो वर्ड्स को अप्रोप्रिएटली यूज़ कर सके. कहीं ऐसा ना हो कि वो मेजरमेंट के लिए असेसमेंट को यूज़ करे और असेसमेंट के लिए मेजरमेंट को यूज़ करे. ठीक है, क्योंकि ये दो वर्ड्स इंटरचेंजेबली हम यूज़ नहीं कर सकते हैं इन टर्म्स ऑफ रिसर्च. ठीक है, लेट अस सपोज कि हमने किसी बंदे का वेट किया, वी टुक द वेट ऑफ सम पर्सन और हम लोगों ने इंस्ट्रूमेंट जो यूज़ किया दैट्स द वेहिंग मशीन.
ठीक है, तो वेइंग मशीन ने इसका वेट दिया, लेट अस सपोज इन्होंने वेट दिखाया दैट इज 50 kg, ठीक है। तो ये जो वेइंग मशीन है इट गिव्स अस कंप्लीट इंफॉर्मेशन अबाउट द वेट एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम कि इसको 50 kg वेट है और ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन है उसकी। इसी तरीके से अगर हम किसी भी शख्स का टेम्परेचर मेजर करेंगे किसी पर्टिकुलर टाइम पे, लेट मी सपोज कि मैं इस वक्त अपना बॉडी टेम्परेचर मेजर कर रही हूँ विद द हेल्प ऑफ अ इंस्ट्रूमेंट दैट इज़ द थर्मोमीटर। थर्मोमीटर हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं टू मेजर द टेम्परेचर, ठीक है। तो टेम्परेचर जब मैंने मेजर किया, लेट मी से दैट इट्स 36 degrees Celsius, ठीक है। तो एट दैट पर्टिकुलर टाइम ये जो थर्मोमीटर है ये मुझे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे रहा है मेरी बॉडी टेम्परेचर की, ठीक है। सो जब भी जो भी इंस्ट्रूमेंट आप यूज़ करोगे और आप उस आपको वो मतलब पूरी इंफॉर्मेशन देगा, देन वी से वी आर मेजरिंग, वी हैव मेजर द टेम्परेचर, वी हैव मेजर द दिस वेट। We can't use that we have assessed the temperature or we have assessed the weight, ठीक है। So जो भी instrument ये दो, अगर हमने यहाँ पर दो instruments use किए, जो भी ये दो instruments हैं इन्होंने हमें complete information दी जो हमारे variables थे like weight and temperature एक particular time पे, ठीक है। तो इन इंस्ट्रूमेंट्स को हम कह रहे हैं those are used for the purpose of measurement not the assessment, ठीक है। सो लाइक इफ़ वी आर हैविंग द वेरिएबल्स लाइक वेट, टेम्परेचर, या हमें बीपी चेक करना है किसी का, या आपको आरबीसी काउंट देखना है, आपको अजवी काउंट देखना है, आपको लाइक जो हमारे पास ग्लासेस होते हैं आपको उनका पावर देखना है, पावर ऑफ लेंस देखना है, या आपको दो जगहों के दरमियान डिस्टेंस देखनी है, उसके लिए भी हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, या हम कहेंगे कि आपको गाड़ी की स्पीड देखनी है तो उसके लिए भी हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं। जो भी इंस्ट्रूमेंट हम यूज़ करते हैं वो हम ऑलवेज मेजरमेंट के लिए यूज़ करते हैं, वी ऑलवेज मेजर दीज थिंग्स, ठीक है। सो जो भी इंस्ट्रूमेंट्स हम साइंस में, मेडिसिन में, फार्मेसी में, या इंजीनियरिंग में, या आप लोग फिज़िकल एजुकेशन में जो भी इंस्ट्रूमेंट्स हम यूज़ करते हैं वो हम मेजरमेंट के लिए यूज़ करते हैं, फॉर द पर्पस ऑफ मेजरमेंट, राइट। नाउ द नेक्स्ट टर्म इज़ व्हाट्स दैट, द असेसमेंट, ठीक है। तो अब असेसमेंट के लिए हम क्या करेंगे, असेसमेंट जो है मैं आप लोगों को एग्ज़ाम कर रही हूँ एंड मैंने एक क्वेश्चन पेपर बनाया है, ठीक है। तो उस क्वेश्चन पेपर में मैंने 4 questions डाले हैं, बट वो 4 questions जो हैं दोज आर नॉट रिप्रेजेंटिंग द होल कॉन्टेंट व्हाट आई हैव टॉक्ड टू यू, ठीक है। सो जो सब्जेक्ट मैंने पढ़ाया है, जो कंटेंट मैंने उसमें पढ़ाया है, स्टूडेंट की पूरी इंफॉर्मेशन, मतलब उसने सारा कंटेंट अंडरस्टैंड किया है कि नहीं किया है, वो मुझे नहीं मिल रही है क्वेश्चन पेपर से, उन 4 questions से। सो इन दैट केस वी से दैट वी हैव डन द असेसमेंट, ठीक है। और एक और एग्जांपल के जरिए मैं आप लोगों को बोलूँगी, वेट अ वाइल, असेसमेंट जो है, असेसमेंट हम बोलेंगे कि फॉर एग्जांपल हमें एडमिनिस्टर करना है इंटेलिजेंस टेस्ट, आप लोग कर रहे हो बहुत सारे टेस्ट्स एडमिनिस्टर, हमें इंटेलिजेंस टेस्ट एडमिनिस्टर करना है टू मेजर द इंटेलिजेंस ऑफ अ पर्सन, ठीक है। सो यू पीपल नो कि इट्स डिफ़िकल्ट टू मेजर द इंटेलिजेंस ऑफ अ पर्सन, हम ये कहेंगे कि इंटेलिजेंस में जो भी एस्पेक्ट्स हैं उन सारे एस्पेक्ट्स को हम मेजर नहीं कर सकते हैं, या इसी तरीके से जो मैंने अभी आप लोगों को पर्सनैलिटी का बोला था, पर्सनैलिटी में जो एस्पेक्ट्स हैं सारे एस्पेक्ट्स को हम मेजर नहीं कर सकते हैं। सो इन दीज टर्म्स वी से दैट वी आर असेसिंग द थिंग्स, वी आर यूजिंग द असेसमेंट।
राइट अगर आप देखोगे कि जब भी आप रिसर्च करोगे जो वेरिएबल्स आपके मतलब रिसर्च में होंगे लाइक इंटेलिजेंस पर्सनालिटी लाइक आप में हम जॉब सेटिस्फिकेशन लेते हैं हम स्ट्रेस लेते हैं हम एंजाइटी लेते हैं ठीक है तो हम इंटरेस्ट लेते हैं हम एप्टीट्यूड लेते हैं या हम मतलब फियर ऑफ फेलियर लेते हैं कंपिटेंसी लेते हैं व्हाट्स योर रिएक्शन टुवर्ड्स समथिंग वो लेते हैं या आपका एकेडमिक अचीवमेंट लेते हैं आपके घर के प्रॉब्लम्स आपके एजुकेशन के प्रॉब्लम्स सोशल इंटेलिजेंस इमोशनल इंटेलिजेंस स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस टेक्नो स्ट्रस व्हाइल यूजिंग द टेक्नोलॉजी तो ये सारे वेरिएबल्स जो हैं इनको हम मेजर नहीं कर सकते देन व्हाट वी कैन डू वी कैन असेस दीज वेरिएबल्स ठीक है सो For these, we can use the term assessment because we are getting the partial information. We are not getting the whole information of these variables. हम पूरी information नहीं लाते हैं while when we use the tool. ठीक है? So अब आप लोगों को clear है कि जो measurement है, it is quantitative in nature. It gives us the number. आपने weight देखा, आपने RBC count देखा, आपने temperature देखा, आपने height देखी. या आपने बाकी चीज़ें देखी तो वी आर गेटिंग द नंबर वी आर गेटिंग द क्वांटिटेटिव डेटा ठीक है सो व्हाइल वी आर असेसिंग द थिंग्स जब भी हम असेसमेंट करते हैं तो असेसमेंट के ज़रिए हमें दोनों मिलते हैं वी आर गेटिंग द क्वांटिटेटिव एज वेल एज वी आर गेटिंग द क्वालिटी ऑफ द थिंग्स ठीक है हमें क्वांटिटेटिव भी डेटा भी मिलता है और हम क्वालिटेटिव एनालिसिस भी करते हैं समझ आया तो फर्दर ये मैंने आप लोगों को बोला कि हम मेजरमेंट के ज़रिए हमें कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलती है वी गेट कंप्लीट इंफॉर्मेशन व्हेन वी मेजर द थिंग्स बट वी गेट पार्शियल इंफॉर्मेशन अबाउट द वेरिएबल्स व्हेन वी असेस द वेरिएबल्स ठीक है एक पर्टिकुलर टाइम पे हमें कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलती है जब हम मेजरमेंट करते हैं और एक पर्टिकुलर टाइम पे हमें पार्शियल इंफॉर्मेशन मिलती है जब हम असेस करते हैं सो इसीलिए हम कहते हैं कि मेजरिंग के लिए जो हम यूज़ करते हैं दैट इज़ द इंस्ट्रूमेंट ठीक है तो इंस्ट्रूमेंट जो है वो हम कहाँ पे मेजर यूज़ करते हैं फॉर मेजरमेंट बट फॉर असेसमेंट वी यूज़ द टूल्स करेक्ट आई डिफरेंट समझ में असेसमेंट के लिए हम टूल्स यूज़ करते हैं बट फॉर मेजरमेंट वी यूज़ द इंस्ट्रूमेंट जैसे अभी मैंने कहा कि टेम्परेचर को मेजर किया आप लोगों ने कौन सा टूल इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया दैट इज़ द थर्मोमीटर वेइंग मशीन दैट इज़ एन इंस्ट्रूमेंट इसी तरीके से बाकी चीज़ें जब हम यूज़ करते हैं दैट इज़ द इंस्ट्रूमेंट बट टूल जब हम यूज़ करते हैं लाइक इंटेलिजेंस टेस्ट पर्सनैलिटी टेस्ट जॉब सेटिस्फिकेशन क्वेश्चनियर दोज आर द टूल्स दैट वी आर यूजिंग फॉर द असेसमेंट राइट सो दिस इज़ ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर Thank you for being with us. If you have got any informative point from this lecture, do like this lecture. Do share with your other, we can see the batchmates or the students. And do subscribe to our channel if you are new to our channel. Thank you very much for watching. Thank you very much for watching this lecture. God bless you. Have a nice day.